हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नॉलेज हब यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे NWDA में जो स्किल टेस्ट होगा उसमें कुछ बच्चे अपनी जो स्किल टेस्ट की जो लैंग्वेज है वो भूल गए हैं, तो उनका क्या होगा और जेई की कट ऑफ क्या जाने वाली है और नेक्स्ट थिंग आप सबका रिज़ल्ट कब आने वाला है। इन सब चीज़ों पे आज हम बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लो। और सेकंड थिंग, अगर आप लोगों ने ट्रिपल सी करनी है आप लोगों को, वैसे LDC का जो जितना भी एग्ज़ाम होता है उसमें ये जो सर्टिफिकेट है वो बहुत मान्य है और ये सबको ही करना चाहिए वैसे तो, बट जो ट्रिपल सी है उसको बाहर जो कोचिंग्स में है वो भी करवाते हैं, बट हम आपको फ्री में ट्रिपल सी करवाएंगे। और वो भी जो आपकी जो फ़ीस लगेगी वो सिर्फ नीलेट की फ़ीस होगी, हमारी कोई फ़ीस नहीं होगी। आपकी जो एजुकेशन की जो क्लास होगी वो यूट्यूब पे फ्री होगी और ऑनलाइन होगी और स्टेप बाय स्टेप सारे प्रैक्टिकल्स आपको कराए जाएंगे। और अगर आपको कंप्यूटर लैंग्वेज से और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, जैसे कि सॉफ्टवेयर कैसे बनाना है, वेबसाइट कैसे बनानी है, वो सारी चीज़ें आपको इस चैनल पे मिल जाएंगी। तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो ये जो जेई वाले बच्चे हैं, इनका जो एग्ज़ाम हुआ था, इसका जो टेक्निकल पार्ट था वो थोड़ा टफ़ आया था। बट आप लोग इंजीनियर हो, जेई स्टूडेंट्स, आपके लिए ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हाँ, ये मैं भी मानता हूँ कि थोड़ा टफ़ आया था पेपर, बट जिसने थ्योरी अच्छे से की है उसके लिए ये पेपर कुछ भी नहीं है। आराम से ही वो पेपर निकाल सकता है, कम से कम 60 तो ला ही सकता है वो। और बात करें एप्टीट्यूड वगैरह की, इन सब की, तो इसमें अगर आपने तैयारी नहीं की है तो कम से कम 24 या 20 लमसम आ सकते हैं आपके। तो इसकी जो कट ऑफ जाने वाली है जेई की, वो कम से कम 85 तो जाएगी ही जाएगी। ये लिख के ले लो आप। जनरल वालों की 85 जाएगी और ओबीसी की कम से कम 79 या 80 के आसपास ही रहने वाली है। और ST SC इनकी थोड़ी सी कम रहेगी, लमसम 70-75 के आसपास, क्योंकि जेई की कट ऑफ हमेशा हाई जाती है और वैकेंसीज़ भी बहुत कम होती हैं इसमें, इसलिए। और अगर हम बात करें तो NWDA में जो टाइपिंग टेस्ट की जो स्किल टेस्ट जो है, उसमें कुछ बच्चे अपनी जो टाइपिंग टेस्ट की जो लैंग्वेज है वो भूल गए हैं। बहुत कमेंट्स आए थे मेरे पास, तो मैं उनको ये बता दूं कि वैसे तो ये जब आप फॉर्म भरते हो उसमें मेंशन होता है, बट ये अब की बार इन्होंने मेंशन नहीं किया है। तो इसके लिए आपको स्किल टेस्ट का जो एडमिट कार्ड आएगा वहाँ तक आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि उसी एडमिट कार्ड में मेंशन होता है कि आपने किस स्किल टेस्ट से आपने अप्लाई किया है। तो बात ये उठती है, अगर जब एडमिट कार्ड आएगा तब आप देखोगे, देन उसके बाद आप प्रैक्टिस करोगे, तब तक तो आपका बहुत टाइम चला जाएगा। तो मैं उन बच्चों के लिए ये बता दूं कि आप जो है दोनों लैंग्वेज पे अपनी टाइपिंग की जो टेस्ट है वो करते रहो, क्योंकि SSC या कोई अदर टाइपिंग की जो रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पे दोनों लैंग्वेज में टाइपिंग कराई जाती है। तो आप दोनों लैंग्वेज में करते रहो। जब आपका एडमिट कार्ड आएगा देन आप देख लेना आप हिंदी में किए या इंग्लिश में किए, ठीक है। तब आपका वो क्लियर हो जाएगा कैसे क्या करना है, क्योंकि ये कोई भूलने वाली तो चीज़ खैर है नहीं है, बिकॉज़ आप जिस लैंग्वेज में परफेक्ट हो वही लैंग्वेज आपने सेलेक्ट किया होगा अपने टाइपिंग स्किल के बारे में। और अदर डाउट ये है कि रिज़ल्ट कब तक आएगा NWDA का। तो रिज़ल्ट का मैं आपको ये बता दूं, पिछली बार का डेटा के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो NWDA ने जो रिज़ल्ट दिया था वो अप्रॉक्स 1 मंथ में रिज़ल्ट दे दिया था। तो अब की बार अगर हम बात करें तो NWDA अपना रिज़ल्ट सेम टाइम में शो कर सकता है और बस 1 हफ़्ता 15 दिन आगे पीछे हो सकता है। वैसे मुझे नहीं लगता कि इतना लेट करेगा, क्योंकि NWDA जो डिपार्टमेंट है वो बहुत फास्ट काम करता है रिज़ल्ट और रिक्रूटमेंट के बारे में। तो आप घबराने की कोई बात नहीं है, जैसे ही होगा आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। और वैसे तो मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर आपको ट्रिपल सी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेसिक से आपकी जो सारी क्लासेस हैं वो
इस चैनल पे स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि ट्रिपल सी में क्या होता है कि बहुत बच्चे जो होते हैं ना, वो 2-2 3-3 4-4 बार देते हैं, फिर भी उनका एग्ज़ाम नहीं निकलता है। वो क्यों नहीं निकलता, वो ही चीज़ हम इसमें क्लियर करेंगे। इसमें जो ट्यूटोरियल्स बनेंगे उसमें हम आपको सारी चीज़ें डिफ़ाइन करके देंगे कि हाँ, आपको ट्रिपल सी को क्रैक कैसे करना है, आपको उसकी तैयारी कैसे करनी है, आपको प्रिपरेशन में कौन सी ट्रिक का यूज़ करना है, एग्ज़ाम कैसे देना है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। और वैसे तो इस चैनल पे ट्रिक से भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, लेकिन अभी इसमें स्टार्ट नहीं हुआ है। अगर आपको जीके ट्रिक से पढ़ना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम में कंपटीशन में जितनी भी स्टैटिक जीके का जो वेटेज है वो बहुत बढ़ ही रहा है। इसीलिए हम इस चैनल पे ट्रिक से आपको जीके पढ़ाएंगे। और नेक्स्ट थिंग, अगर आप सीबीटी की प्रिपरेशन करना चाहते हो, एनटीपीसी में जो सीबीटी 2 होने वाला है उसकी, तो उसकी भी प्रिपरेशन आपको यहाँ पे करवाई जाएगी, वो भी फ्री में। तो प्लीज़ आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो और शेयर करो, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि हम आपको क्या चीज़ चाहिए, फिर हम उसी तरह से तो ट्यूटोरियल बना पाएंगे। तो जल्दी से जल्दी आप सब्सक्राइब करो और फिर हमें बताओ कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, हम उस टॉपिक पे आपको वीडियो प्रोवाइड करके देंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी रहिए एंड सेफ़ रहिए।